और क्रिसमस भाई कैसा है? ठीक है, हमसे पूछो मत। जैसा ही क्रिसमस आता हुआ तुरंत सब लोग हमारे ऊपर ये सब डाल देते हैं। सेम हमारे साथ सब हमके गरम करत है और ये सब कपड़ा पहना देते है, फिर मजे से खावत हैं क्योंकि हम बिस्किट है ना। चलो अच्छा बा कि हमके कोई ना खाए। तू तो लकी बा, लेकिन तेरे को सब लोग पहना देते हैं यही और हमके ये सजावट है, तो का कर सकते हैं। ये क्रिसमस आवत था ना। जिंगल बलवा जिंगल लेके भागेगा, कड्डी दौड़ी चाला डंडा। ला इस संटवा भी आ गया, अब हमके खाई। अरे वाह, इतना मस्त, वाह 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 वाह, इतना मस्त बिस्किट। अभी खावत है जिंजर ब्रेड को। हमके ना खाब तू तो गया बेटा। नम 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 नम, कितना टेस्टी बात है। वाह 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 वाह। चलो ई तो गल, अब हमके कुछ ना छुए। अरे वाह, बिस्किट के बाद ये भी हम देखब। वाह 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 वाह, चल देखत है इसके छुअत है। नहीं, वाह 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 वाह, और सबके मैरी क्रिसमस। जिंगल बलवा जिंगल ओ दावा, जिंगल बलवा जिंगल ओ दावा, कड्डी डोरी बा।